दोस्तों आज है हमारे पास माज़दा CX-9 2009 मॉडल और इसमें अपना ये सिक्योरिटी एक्टिव हो गई है। इसका जो पहला रिमोट था वो ख़राब हो गया है या खो गया है, जो भी है। तो अभी ये अपने गाड़ी चाबी से स्टार्ट कर रहे हैं और जो डोर ओपन करते हैं वो इसी से ओपन करते हैं। तो अभी इसको हटाने के लिए सिक्योरिटी को हमें रिमोट प्रोग्राम करके इसको अनलॉक करनी पड़ेगी और ये हम अपने इसमें लगाएंगे वीडियो की स्मार्ट की। चलिए चलते हैं, हम जाएंगे निशान के अंदर। पहले भी मैं इसकी वीडियो बना चुका हूँ। With smart live data, current number of key 2, current number of remote 3, program remote. Are you sure to add a smart key? Yes. Put the new smart key to the passenger side. यहीं पे रखना है इसको। Enter. करेंगे लाइव डेटा चेक करते हैं। करंट नंबर ऑफ रिमोट 4। ओके, बंद कर लेते हैं इसको। इसका एक वो होगा होल्डर, तो कर लेते हैं इसको लॉक। ये मैंने लॉक कर दी गाड़ी। जो अनलॉक है लॉक, ये होगा यहाँ लॉक और लॉक। अभी कोई भी इंडिकेटर फ्लैश नहीं करेगा। जो प्रो लाइट का आता था चलते हुए गाड़ी वो भी नहीं आया।